नमस्कार। आज का पाठ गाने वाली चिड़िया। पाठ का नाम गाने वाली चिड़िया, 9वीं कक्षा पाठ्य पुस्तक से। पाठ का विधा विशेष। पाठ का विधा विशेष कहानी। पाठ का विधा विशेष कहानी। पाठ का उद्देश्य। पाठ का उद्देश्य कहानी पढ़कर समझना और कोई सरल कहानी लिखने का प्रयास करना। कहानी पढ़कर समझना और कोई सरल कहानी लिखने का प्रयास करना। मजदूरों और किसानों का सहायता करना। विषय प्रवेश। विषय प्रवेश। एक राजा था, बहुत ही सुंदर महल में रहता था। उसे अपने महल पर बहुत गर्व था। उस महल को देखने संसार के कोने-कोने से यात्री आते थे। यात्रियों ने अपने यात्रा वर्णन में महल की सुंदरता के बारे में कई बात लिखी। उन्होंने एक गाने वाली चिड़िया के बारे में भी लिखा। यह चिड़िया महल के पास वाले जंगल में रहती थी और बहुत मधुर स्वर में गाती थी। राजा ने इस चिड़िया को कभी नहीं देखा था। यात्रियों को यात्रा वर्णन पढ़ने से राजा को चिड़िया के बारे में पता चला। राजा ने उस चिड़िया को देखना चाहा और अपने सेवकों को बुलाकर कहा, तुम लोगों ने कभी मुझे गाने वाली चिड़िया के विषय में नहीं बताया। जाओ जंगल से उस चिड़िया को पकड़ ले आओ, मैं उसका गाना सुनना चाहता हूँ। राजा के सेवकों ने भी उस चिड़िया को कभी नहीं देखा था और ना ही पूरे दरबार में कोई इस विषय के बारे में कुछ जानता था। चिड़िया को ढूंढने सैनिक जंगल में गए। ढूंढते ढूंढते उन्हें एक लड़की मिली जिसने चिड़िया को गाते हुए देखा था। गाने वाली चिड़िया का नाम लेते ही वह बोली, हाँ, मैं जानती हूँ उस गाने वाली चिड़िया को। ओह, वो कितने मधुर स्वर में गाती है। जब मैं यहाँ से काम समाप्त करके संध्या समय घर लौटती हूँ तो वह मुझे रास्ते भर अपना मीठा मीठा गाना सुनाती है। इससे मेरी सारी थकान दूर हो जाती है। सैनिकों के अनुरोध पर लड़की ने चिड़िया को आवाज दी, मेरी छोटी सुंदर चिड़िया, हमारे राजा तुम्हारा मधुर संगीत सुनना चाहते हैं। क्या तुम उन्हें अपना गाना सुनाओगी? लड़की की बातें सुनकर चिड़िया बोली, मेरी संगीत तो इन हरी भरी जंगलों खेतों में अच्छा लगता है, फिर भी मैं राजा को अपना गाना अवश्य सुनाऊंगी। अगले दिन दरबार लगा हुआ था। लड़की सहित सभी उपस्थित थे। तभी उड़ती हुई चिड़िया बाहर आई और अपनी मधुर आवाज में गाने लगी। उसका गाना सुनकर सभी मुग्ध हो गए। राजा की आंखों में तो खुशी के आंसू आ गए। वे बोले, प्यारी चिड़िया,
सोचने लगी कि राजा को कैसे बचा ले। एक दिन राजा ने कमजोर आवाज में कहा, संगीत